नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज के इस नए ब्लॉग में। आज चल रहे हैं हम कस्टमर के घर पे। कस्टमर कह रहे हैं कि उनके फ्रिज में से अजीब अजीब सी आवाज़ें आ रही हैं, पटाखे जैसी आवाज़ें आ रही हैं। तो देखते हैं कि फ्रिज दिवाली क्यों बना रही है। तो मिलते हैं कस्टमर के घर पे, चलो। आज हमें बुलाया हृदय भाई ने। उनका कहना है कि कस्टमर की फ्रिज ख़राब है। हृदय भाई, क्या दिक्कत है फ्रिज में? फ्रिज कूलिंग नहीं कर रहा, कूलिंग प्रॉब्लम है थोड़ा। कूलिंग प्रॉब्लम बता रहे हैं, तो चल के देखते हैं क्या दिक्कत आ रही फ्रिज में। हम आ गए कस्टमर के घर पे। साहब कह रहे हैं कि इसमें आवाज़ आई थी ज़ोर से, पट्टे तीनी से, और फिर उसके बाद ये चलना बंद हो गया और कूलिंग करना बंद कर हो गया। तो उसको चेक करते हैं कि क्या दिक्कत आ रही है, इसमें क्या दिक्कत नहीं आ रही। लेकिन उससे पहले, चेक करने से पहले इसमें सारी चीज़ चेक करनी चाहिए। रिले हो गई, थर्मोस्टेट हो गया, ये सारी चीज़ें चेक करनी चाहिए, क्योंकि इसमें कुछ भी खराब हो सकता है। अब साहब कह रहे थे कि आवाज़ आई थी ज़ोर से। अब चेक करते हैं क्या दिक्कत है। दोस्तों, हमने फ्रिज में सब कुछ चेक कर लिया था। उसकी वायरिंग, रिले, ओवरलोड, कंप्रेसर सब कुछ ओके है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये थर्मोस्टेट शॉर्ट हो गया था, जिसके कारण एमसीबी गिर रही थी और ट्रिप हो रही थी। अब इसको लेने चलते हैं दुकान पे, इलेक्ट्रिक की दुकान पे। हम आ गए हैं दुकान पे सामान लेने के लिए। और जीतू भाई, क्या हाल है? बढ़िया भाई, आप बताइए, आप कैसे हैं? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। जीतू भाई, ये थर्मोस्टेट खराब हो गया, ये दे देना। दिखाना। और एक मोटी चूड़ी का बल्ब भी दे देना। बल्ब भी फ्यूज हो गया, ये शॉर्ट हो गया था ये जी। और सुनाओ। आप बताइए, आप कैसे हैं? तो चलते हैं, अब हमने ले लिया थर्मोस्टेट। चलते हैं अब कस्टमर के घर पे। हम थर्मोस्टेट और बल्ब लेके आ चुके हैं। चलो लगाते हैं फ्रिज में। दोस्तों, थर्मोस्टेट फिट कर दिया है, फ्रिज हो गई है एकदम कंप्लीट। आप देख सकते हैं, ये बल्ब भी चेंज कर दिया, कूलिंग एकदम प्रॉपर कर रही है। ये आइस आना भी शुरू हो गया हल्का हल्का। फ्रिज एकदम फर्स्ट क्लास की हो गई है, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया हो गई है फ्रिज का। नई जैसी कंडीशन हो गई है, उसकी कूलिंग एकदम बढ़िया कर रही है। चलते हैं यहाँ से, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।